हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। एक तो टीवी आया है मेरे पास बनने के लिए। इसमें है साउंड का प्रॉब्लम, और आप लोगों को दिखाते हैं साउंड बढ़ा के। ये देखिए, बहुत ही हल्का साउंड आ रहा है इतना पास से, और जो जिगमिग कर रहा है, चिकमिका रहा है, वो तो मान लीजिए आपका ये चीज़ का है, कैमरे की वजह से इस टाइप से हो रहा है। और ये आपका हो गया रिसीवर का, देख सकते हैं, बढ़ा दिया हूँ। और आपका टीवी का भी बढ़ा के दिखाता हूँ। ये देखिए, टीवी का भी फिर भी आवाज़ क्लियर नहीं आ रहा है, और क्या बोलते हैं, इसमें साउंड भी एकदम कम आ रहा है, एकदम लो। तो इसको ओपन करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं कि इसमें क्या फॉल्ट है। तो वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और हमारे चैनल में पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेलेक्ट करके रखिएगा। और वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो इसको ओपन करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो इसका साउंड फाइंड आउट हो गया है और इसको मैं बना लिया हूँ। इसका साउंड बढ़ा के दिखाता हूँ, जबकि पहले वाले वीडियो में साउंड नहीं आता था। तो इसको बढ़ा के देखता हूँ। इसमें फुल साउंड 5 रुपया में साउंड अच्छी तरह से आ गया है। तो आप लोगों को मौखिक रूप से समझाएंगे कि साउंड का फॉल्ट आता है तो किन किन कारणों से आता है ना। तो वीडियो में बने रहिए। और अब चलते हैं किट की ओर, जिसमें आपको मैं समझाने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा, तो आप लोगों को बहुत कुछ इससे सीखने को मिलेगा। किट में मान लीजिए यही वाला किट लगा है, चाइना का किट है, उसमें इंटेक्स नाम से जो था। तो इसमें देखिए हम लोग क्या किए, उसमें करने के लिए तो बहुत कुछ किया पर समझ में नहीं आया। उसके बाद लास्ट में बना। तो इसका साउंड सिस्टम जो है आपका दिखा दूँ, आपका यहाँ पे लगता है, ठीक है, यहाँ पे। तो ये आपका लो साउंड आ रहा है टीवी में इसमें, तो इसका कारण बस यही है। ये ऐसे को मैं चेंज कर दिया, ठीक हो गया। तो इसका मान लीजिए इनपुट ये वाला है, इनपुट यही वाला है, यहाँ से जाते हुए ये ट्रांजिस्टर में से होते हुए हो गया है ये सिस्टम आईसी में, ठीक है। सिस्टम आईसी यहाँ से देखिए ऑडियो इनपुट होता है, ऑडियो वीडियो इसमें, और वहाँ से फिर आउटपुट इनपुट होता है, और आउटपुट भी इसी से होता है। तो इसका आउटपुट जो है, यहाँ का जो ऑडियो जो निकलता है वो यहाँ है इनपुट के लिए, ये आईसी में, और यहाँ से आउटपुट जो स्पीकर को गया वो यहाँ से होके गया है, ठीक है। तो यहाँ से मान लीजिए ये दे रहा है इनपुट, है ना, जो कि कम आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि इधर का सिस्टम जो है इनपुट वो सही है, क्योंकि ये साउंड इसको दे रहा है, भले वो साउंड हल्का हो या तेज़ हो। इसका काम है जो इनपुट इसमें आया साउंड, उसको आउटपुट को देना है। तो इसका काम हो गया क्लियर। और यहाँ पे दोस्तों यदि कम साउंड आता है तो यहाँ पे एक तो ट्रांजिस्टर लगा रहता है, एक तो यहाँ पे म्यूट का, है ना, इसको आपको चेंज कर देना है, ठीक है ना। यहाँ पे ये वाले को, यदि इससे भी ठीक नहीं होता है तो आप इसको चेंज कर दीजिए, ठीक है। उससे पहले आपको यहाँ देखना है सप्लाई ठीक तरह से आ रहा है कि नहीं। और उस सप्लाई को देखने के लिए आपको यहाँ ये कैपेसिटर लगा रहता है, ये देखिए यहाँ से आया है साउंड के लिए, यहाँ पे कैपेसिटर लगा है, इसको भी आपको चेक करना है, ठीक है ना। उसके बाद क्लियर हो जाएगा। तो सप्लाई ठीक आ गया तो आप इसको चेंज कर दीजिए, ठीक हो जाएगा, ठीक है। दूसरा कारण इस टाइप से है दोस्तों कि मान लीजिए साउंड सेक्शन का ही बात नहीं, किसी भी सेक्शन के बारे में बता रहा हूँ। मान लीजिए आपके वर्टिकल सेक्शन में, है ना, वर्टिकल सेक्शन में फॉल्ट आया, तो हीटिंग की वजह से, ओवर हीटिंग की वजह से यहाँ का जो रहता है, मान लीजिए ये वाले किट का ये वाला इस जगह पूरा क्या बोलते हैं, कलर चेंज हो जाता है, जैसे कि मैं दूसरे किट में दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों इस किट में देखिए यहाँ पे जो कलर चेंज हो गया है, ये देख सकते हैं, यहाँ का हल्का पीलापन आ गया है। तो ये ओवर हीटिंग की वजह से इस टाइप से हो जाता है किट में, ठीक है। और इसके किसी भी सेक्शन में यदि वर्टिकल सेक्शन भी हीटिंग हुआ, इसलिए भी यहाँ पे देख सकते हैं पीलापन है, और यहाँ पे भी पीलापन है। यदि मान लीजिए आपका किसी सेक्शन में यदि खराबी आया, तो उस सेक्शन में यदि आईसी लगा है तो आप आईसी को चेंज कर दीजिए, ठीक है। यदि उसी सेक्शन में खराबी आया तो उस टाइप से, क्योंकि ये हीट होने के बाद अपना काम करना बंद कर देता है ना। या तो कुछ टाइम चलने के बाद बंद होगा, या तो फिर पूरा ही बंद हो जाएगा।
तो इसको ध्यान से देखिए, यदि पीलापन आ जाता है तो उस जगह का ओवर हीटिंग की वजह से इस टाइप से आता है। ठीक है, तो साउंड सेक्शन में चाहे यहाँ भी देख सकते हैं आप, यहाँ पे जो डायोड लगा है ये पीलापन आ गया है, ये हीटिंग की वजह से यहाँ पे इस टाइप से कलर बन जाता है, पीलापन आ जाता है। तो आप समझिए कि यदि उस सेक्शन में खराबी आए तो जिस जगह में आपका पीलापन आया है उस जगह के पार्ट्सों को चेक करना है। तो चाहे वो कोई भी सेक्शन हो, मान लीजिए मैं अभी साउंड सेक्शन के बारे में बताया था, उस किट में देखिए यहाँ पे पूरा पीलापन आ गया था। ये साउंड सेक्शन के ये वाला जगह पूरा, ये वाला हीट सिंक जो लगा है वो इतना हीट होता था कि यहाँ का जो रंगा का जो लगा रहता है वो सब छोड़ दिया था, है ना, और हीट हो गया था। साउंड तो दे रहा था पर लो दे रहा था, समझ में नहीं आ रहा था। पूरे पार्ट्स को मैं चेक करके देखा, सब सही निकला। उसके बाद लास्ट में मैं ऐसे को ही चेंज कर दिया तो चालू हो गया। ठीक है, साउंड अच्छी तरह से आने लगा। तो कहने का मतलब ये है कि आपका मान लीजिए वर्टिकल सेक्शन में फॉल्ट निकला, चाहे साउंड सेक्शन में फॉल्ट निकला, तो साउंड सेक्शन में उस टाइप से पीलापन आ जाए तो आप उस ऐसे को चेंज करके देखें। ठीक है, यहाँ वर्टिकल सेक्शन में भी उसी तरह से होता है और यहाँ पे आउटपुट यहाँ पे भी होता है। ठीक है, और इसके अलावा मान लीजिए रेजिस्टेंस में भी आता है। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, रेजिस्टेंस में मान लीजिए यहाँ पे एक तो डायोड है, डायोड यहाँ पर भी देख रहे हैं पीलापन, तो हो सकता है ये डायोड भी यदि सप्लाई डाउन जा रहा है या तो कम जा रहा है तो ये डायोड की वजह से भी हो सकता है, क्योंकि ये लीक हो जाता है। और आपका यहाँ पे देख लीजिए ये भी पीलापन है, तो ये जिस जगह में ये पीलापन है उस जगह ये ओवर हीटिंग की वजह से ये पीला हो जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को वीडियो समझ में आ गया होगा। वीडियो यदि पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। किसी भी सेक्शन को चलाने के लिए आप दोस्तों उसमें सप्लाई की आवश्यकता होती है, पहले सप्लाई को क्लियर कीजिए, उसके बाद उस सेक्शन को अच्छी तरह से देखिए कहीं इस टाइप से तो जला हुआ तो नहीं है, मान लीजिए पीलापन तो नहीं आया है। पीलापन आया है तो किसके हीटिंग की वजह से आया है। कभी कभी देखिए रेजिस्टेंस का वैल्यू यानी कि मान भी चेंज हो जाता है हीटिंग की वजह से, है ना। और जबकि हम लोग मीटर में जब चेक करेंगे तो सही बताएगा, और जब लगाइएगा जब वो काम करेगा तो उसका मान चेंज हो जाता है। इस टाइप से भी फॉल्ट आता है। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बताइएगा कि आपको किस तरह से वीडियो चाहिए, किस तरह से आप जानकारी लेना चाहते हैं। तो अपने हिसाब से दोस्तों मैं तो पूरा बताने का कोशिश किया, आप लोगों को समझाने की कोशिश किया कि किट में किस तरह से फॉल्ट आते हैं और कैसे पकड़ना है फॉल्टों को, है ना। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आपका दिन शुभ हो।